अच्छे वाला को हार्ड किस्म का जो आपने लेना है पेचकस, उसके साथ चोट लगा के ये एक ड्रम बुश निकाल दिया। अब हम दूसरा ड्रम बुश निकाल के आपको दिखाते हैं। ये बहुत आसान तरीका है दोस्तों, इसको वेल्डिंग वाले के पास या किसी ऑटो इंजीनियरिंग वाले के पास नहीं जाना पड़ता, क्योंकि आप खुद ही दुकान पे बैठ के अपनी शॉप पे बैठ के निकाल सकते हैं। ये असल जेन्युइन होंडा डीलक्स के जो ड्रम बुश हैं, ये जो हब आपको हम दिखा रहे हैं, ये होंडा डीलक्स का व्हील है और उसका ये हब है, और उसमें ये हम उसके असल जेन्युइन वाले जो ड्रम बुश हैं वो डाल रहे हैं, क्योंकि असल जेन्युइन वाले डालेंगे तो ज़्यादा दिन चलेंगे, तो कस्टमर भी फिर खुश होगा। इसको कोई पिन वगैरह या कोई चीज़ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, अगर लगा भी लें तो ठीक है, वगरना आराम के साथ ऐसे हथौड़ी के साथ ही बैठ जाते हैं। ये आपके सामने हम लगा रहे हैं, क्योंकि ये सबसे आसान तरीके के साथ, ये देखो पूरा फुल बैठ गया नीचे, 2 ड्रम लगा दिए हैं।